कर दो। कल सुबह वहां जाकर नौकरी शुरू कर देना। और राणा साहब इंटरव्यू? हमारे फोन के बाद इंटरव्यू नहीं होता, लेटर ऑफ अपॉइंटमेंट सीधा मिलता है। जिसे हम यहाँ लाते हैं उससे सिर्फ एक बार सवाल पूछते हैं, और सोनू हमारे कान ना नहीं सुन सकते। अगर ना सुन ले तो हमारे कानों से अंगारे निकलने लगते हैं, और ना कहने वाले का हशर